किडनी बेचकर आईफोन तो ले लिए हो, लेकिन हरकतें अभी भी एंड्रॉयड वाली है। बस सस्ते कवर्स, सस्ते ग्लास, यही बस चाहिए आपको। लेकिन क्या आपको ये पता है, अगर गलती से भी उसकी डिस्प्ले फूट गई आईफोन की, तो आपको 25 से 30 हज़ार का नुकसान हो सकता है, जो कि एंड्रॉयड में बिल्कुल भी नहीं, वो 2500 से 3000 में बन जाती है। तो उसके लिए बेस्ट एसेसरीज मैं आपके लिए लाया हूँ, ये ट्रिम्स की ग्लास जो कि, और ये लेंस जो कि काफ़ी अफोर्डेबल है, पॉकेट फ्रेंडली है आपके लिए। तो इसकी डिस्क्रिप्शन कितने की है या कैसे लगाना है, इसे कई डिस्क्रिप्शन में आपको नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। तो उस वीडियो को जानने के लिए आप हमारे से जुड़े रहें और मुझे सब्सक्राइब जरूर करें।